ये बदलाव हुआ कुछ असली लोगों के आगे आने से, तुम्हारी साउंड चोरी करने की खबर बताने से। कितने लोगों का खा गए हो तुम हक। लास्ट में एक ही बात कहना चाहता हूँ, में गुस्सा नहीं, सबका बदला लेगा ये फैजलवा, सबका बदला लेगा। तो कैसे हैं आप लोग? आज के हमारे लेसन में टॉपिक है टुक टुक के साउंड चोर की क्रिंची चोरी के बारे में। क्रिंच इंटू 100 पे बना रही हूँ, उसका नीचे ओरिजिनल साउंड लिखा हुआ आ रहा है ना। अच्छा, चोरी और फिर सीना चोरी हो गया भैया फैसला। अब रोस्टिंग की धारा 440 के तहत कार्रवाई होगी। तू स्टार्ट कर। देवियों और सजनों, कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, मौसम बिगड़ने वाला है। तो मेरे प्यारे भाइयों और भाइयों के बहनों, वीडियो पूरा देखना, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा टीम 07 के छठे और 7वें गुमनाम टीम मेंबर के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे पहले साउंड चोर हैं काजू 07। नफरतों के शहर में चालाकियों के डेरे हैं, यहाँ वो लोग रहते हैं जो तेरे मुंह पर तेरे और मेरे मुंह पर मेरे। सलाम अलैकुम। वीडियो देखने के बाद काजू के फैन और फैनी यही बोलेंगे, नहीं ये तो फैजू की आवाज है, मेरे प्यारे फैजू की आवाज है। पर रुको जरा ठहरो, ये वीडियो भी देखो। नफरतों के शहर में चालाकियों के डेरे हैं, यहाँ वो लोग रहते हैं जो तेरे मुंह पर तेरे और मेरे मुंह पर मेरे। सलाम अलैकुम। अब भी काजू किशमिश लहसुन अदरक के फैन और फैनियों को विश्वास नहीं हो रहा होगा, तो लो भाई, फुल एंड फाइनल एविडेंस विद प्रूफ। यह है ओरिजिनल वीडियो जो 3 दिन पहले अपलोड हुई थी, और ये है काजू 07 की वीडियो जो उसके नेक्स्ट अगले दिन अपलोड हुई, और वो भी काजू 07 जी ने उसे अपना साउंड बता कर अपलोड किया। ये कैसे हो सकता है? न्यू आइडियाज कहाँ से आते हैं आप लोगों के पास? सुबह 6 बजे तक का मैं कंटेंट ढूंढता हूँ, क्या बनाना है क्या नहीं बनाना है, फिर उसके बाद पूरे दिन दूसरे की वीडियो डाउनलोड करके उसके साउंड को अपना साउंड बताते हो। भैया जोर से बोलो, गली गली में शोर है टीम 07, बाकी तुम समझदार हो। आप लोगों को लगता है कि टीम 07 में सिर्फ 5 ही मेंबर है, और आप गलत है। टीम 07 छठे और 7वें इनविजिबल पर्सन के बिना अधूरी है, और ये छठे और 7वें मेंबर हैं साउंड चोर और कंटेंट चोर, जिनके बिना इनकी वीडियो पूरी नहीं होती। हमारे नेक्स्ट साउंड चोर भी टीम 07 से ही है। भाई यार तेरी बहन तो ससुराल चली गई ना। हाँ यार, मोटी अपने घर चली गई। तो तू अपनी बहन को मिस नहीं करता? मैं उसे मिस करूँगा। जब से मेरी आँखों से हो गई तू दूर, तब से सारे जीवन के। कुछ तो रहम करो भाई, किसी और को भी पॉपुलर होने दो, हर चीज का क्रेडिट खुद ही लोगे क्या? दोस्तों, मैंने फैसला किया है, अगर मैं इन लोगों के खिलाफ आवाज नहीं उठाऊंगा तो ये बिल्कुल नहीं रुकेंगे। इस साउंड को क्लिक कीजिए और देखिए जाके कि ये मेरा साउंड है और इसको अपना बना लिया गया है। जनता माफ नहीं करेगी, जनता माफ नहीं। तो भक्तों, एक बार फिर से बोलो, गली गली में शोर है टीम 07। समझ गया ना? वाओ। नेक्स्ट साउंड चोर है हुसन की हसीना 07। एक लंबी सी कहानी है, बताऊं तो बताऊं कैसे, क्योंकि वीडियो ही 15 सेकंड का है। अरे भैया, कहानी लंबी हो या छोटी, दूसरे की साउंड चोरी करके अपना नाम डालते हो, कम से कम उस बेचारे का भी नाम डाल देते। बेचारे की कहानी भी पॉपुलर क्रिएटर की जैसी हो जाती। एक लंबी सी कहानी है, बताऊं तो बताऊं कैसे, क्योंकि वीडियो ही 15 सेकंड का है। मन्ना नारो, हम इसकी FIR करवाएंगे, ऊपर तक जाएंगे, बड़ा से बड़ा वकील हायर करेंगे और तुम्हें इंसाफ दिलवाएंगे। मतलब कौन है ये लोग, कहां से आते हैं? आज के हमारे अंतिम साउंड चोर हैं। अब तुम लोगों को लगता है क्या इन्हीं से भी मीठा जंतु इतनी कड़क आवाज निकाल पाएगा? मतलब कुछ भी ज्ञान दे दो तुम और हम मान लें।
असली साउंड के ओनर। इनकी लाइक्स और नकली साउंड के लाइक्स में जमीन आसमान का अंतर है। तो कुछ भी टुक टुक वासियों कर देते हो तुम लोग, जिसकी आवाज उसको ही लाइक कम। वाह मोदी जी वाह। कंट्रोल कंट्रोल। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।